हेलो गाइस, समझ में नहीं समझ। आज हम स्टडी करने वाले हैं अबाउट वॉल्केनोस, ठीक है ना गाइस। तो गाइस जैसे कि आपको पता है कि वॉल्केनोस ये है जमीन, ठीक है ना गाइस। ये जमीन दिख नहीं रहा ना, दिख रहा है। तो ये गाइस स्ट्रक्चर ऑफ वॉल्केनो। अभी वॉल्केनो तो नहीं बनाया, अभी बना दूंगा, ठीक है ना। ठीक है ना गाइस, ये वॉल्केनो, ठीक है ना। इसका ऊपर का पार्ट हमेशा ओपन रहता है, आप सबको पता है, ठीक है ना। अगर ये ओपन का पार्ट, ठीक है ना, इसके पूरे के पूरे अंदर जो है ना गाइस, ऐसे जो मैग्मा रहता है, मैग्मा का मतलब है लावा। ये अंदर रहता है ना, ये है मैग्मा, ठीक है ना गाइस। ये मैग्मा अंदर क्रस्ट के अंदर रहता है, मतलब कि ये है क्रस्ट। ये है क्रस्ट और ये है मैंटल, ठीक है। ये है मैंटल। क्रस्ट के नीचे, मैंटल के नीचे लावा रहता है, ठीक है ना। ये लावा बहुत गर्म रहता है। ये गर्म की हीट की वजह से है ना, एक बार ये इवेपोरेट हो, मतलब कि बहुत ज्यादा बॉईल होता है अंदर से। बॉईल होने के बाद ये बाहर निकल जाता है बहुत स्पीड में। ये इतना जोर से आता है कि भाई बहुत ज्यादा धमाका का आवाज जो है ना गाइस, 300 किलोमीटर दूर से भी सुन सकता है, ठीक है ना। आप जो है ना, अगर आप उसके पास रहोगे तो आपके कान पक्का चलाएंगे, क्योंकि ह्यूमंस इतना आवाज को झेल नहीं सकता। ह्यूमन का कान इतना आवाज को झेल नहीं सकता, ठीक है ना। सो बहुत ज्यादा गड्ढा मुझे दिख रहा है, इसलिए मैं थोड़ा रब कर देता हूँ, ठीक है ना। तो अभी मैं परफेक्टली दिखाता हूँ कि वॉल्केनो कैसे होता है, ठीक है ना। तो ये अपना वॉल्केनो, अपना नहीं, ये है वॉल्केनो। ये है वॉल्केनो, और ठीक है ना, इसके अंदर इतना पूरा पार्ट जो रहता है वो रहता है, आपको पता ही है, मैग्मा, ठीक है ना। ये रहता है मैग्मा इधर, और इसका जो ये रहता है ना, इसको हम बोलते हैं
जिसको हम कौन बोलते हैं, ठीक है ना गाइस। अभी अगर ये ब्लास्ट हुआ, ठीक है ना, तो ऐसे वाले मैग्मा बॉल्स गिरते हैं इधर से, वो बहुत बड़े रहते हैं क्योंकि इसके अंदर जो फूटता है ना, इधर थोड़े थोड़े टुकड़े रहते हैं रॉक्स के पीसेस के, इधर से एक बार होने के बाद वापस जब गिरता है ना टुकड़े, इधर से इसके नीचे गिर जाते हैं, ठीक है ना। जैसे नीचे गिर जाने के बाद ये बड़े बड़े टुकड़े रहते हैं। अब ये फूटेगा तो, अभी ये वोल्केनो इवेपोरेट होगा तो क्या होगा बोलो, ये भी ऊपर तो आएगा ना, हाँ ऊपर तो आएगा ना यार। तो ये जो है टुकड़े टुकड़े होके ऊपर आते हैं, जिसको बोलते हैं वोल्केनिक बॉम्ब्स। इनको इस छोटे छोटे टुकड़े जो रहते हैं ना, उनको बोलते हैं वोल्केनिक बॉम्ब्स। दूर से देखने में छोटे दिखते हैं लेकिन रहते हैं इतने सारे बड़े, इतने बड़े, ठीक है ना, इतने बड़े रहते हैं वो। और ये जो पार्ट है, ये जो पार्ट है ना गाइस, इसको बोलते हैं क्रेटर। ये पार्ट को क्रेटर बोलते हैं, ठीक है ना गाइस। और ये क्रेटर जो क्या करता है, ये क्रेटर है ना, उसको ऐसे जाके ये क्रेटर उस, अभी मैं कैसे समझूं, ये जो है ना ऐसे उड़ने में मदद करता है, मतलब कि इधर जो है ना कुछ रहता है जिसको ऐसे उड़ाने में मदद करता है। और इसका नीचे का, क्रिएटर के नीचे का पार्ट होता है वेंट। उसके नीचे का पार्ट को वेंट बोलते हैं, ठीक है ना गाइस। और इधर जो मैग्मा जिसमें से आता है उसको बोलते हैं पाइप। आपको पता ही है कि लंबा गोल वाला स्ट्रक्चर क्या होता है, पाइप, ठीक है ना, ये होगा पाइप। तो वो जो क्लाउड्स आते हैं ना, वो बहुत ही हार्मफुल होते हैं क्योंकि वो होते हैं ऐश के बने हुए। और पोकेमोन का ऐश मत समझिएगा, होता है ऐश, मतलब ये अभी जला हुआ टुकड़ा फुल जल के पूरा पाउडर बन जाता है ना, उसको बोलते हैं ऐश, ठीक है ना। वही धुआं होता है ऐश का, ऐश का धुआं होता है वो, ठीक है ना। उसके पास कभी भी मत जाना क्योंकि आपको अपने लंग्स के लिए हार्मफुल होता है, ठीक है ना। अभी इधर का पार्ट होता है, इसको बोलते हैं साइड वेंट। साइड वेंट बोलते हैं इसके पार्ट को, इस साइड के पार्ट को साइड वेंट। और ये देखिए, इसी अंदर का तो पूरा सिखा दिया, और भी थोड़ा अंदर का है और सिखाऊंगा, ठीक है ना। ठीक है, अभी रहते हैं कुछ ऐसे वाले, ऐसे ऐसे करके कुछ तो रहते हैं इधर, उनको क्या बोलते हैं अभी हम, उनको बोलते हैं ऐश लेयर्स बोलते हैं। ब्लैक ब्लैक कलर के कुछ रहते हैं, उसको बोलते हैं ऐश लेयर्स हम, ठीक है ना। ऐश लेयर्स बोलते हैं इनको, ठीक है ना। अभी जो इधर रहता है, मतलब कि उसके नीचे, उसको मैंने पहले ही बोल दिया था, ये है मैग्मा, ठीक है ना। इधर मैग्मा रहता है जो कि आता है ऊपर, किसके जरिए से, बोले किसके जरिए से, पाइप के जरिए से, पाइप के जरिए से, ठीक है ना। और आपको पता है कि मैग्मा को ऊपर कौन लाता है, नहीं पता मैग्मा को ऊपर कौन लाता है, मैं बोलूंगा, ठीक है ना। मैग्मा को ऊपर लाता है, ये रहा मैग्मा, और इधर छोटा सा पार्ट रहता है ऐसे ऐसे, कुछ ऐसे वाला पार्ट रहता है, ठीक है ना। वो मैग्मा चार्जर होता है, ठीक है ना। मैग्मा चार्जर होता है मैग्मा को ऊपर लाने के लिए, सॉरी मैग्मा चार्जर नहीं, मैग्मा चेंबर, मैंने थोड़ा मिस्टेक कर दी बोलने में, मैग्मा चेंबर। तो अभी तो हमने बोल दिया कि मैग्मा कैसे काम करता है और वोल्केनो कैसे कैसे, तो
बात करते हैं कि वॉल्केनो बनते कैसे हैं। मतलब वॉल्केनो जो रहते हैं ना वो क्रिएट कैसे होते हैं, तो वो भी मैं बोलूँगा। पहले आप लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए, कर दिया। तो वॉल्केनो जो होते हैं बड़े हिल्स थे पहले जो ना, बड़े हिल्स जैसे माउंट के2, माउंट के2 या फिर माउंट एवरेस्ट, ठीक है ना। लेकिन ये दोनों में से भी नहीं थे क्योंकि वो बहुत बड़े, वॉल्केनोज इतने बड़े नहीं होते क्योंकि वॉल्केनोज है ना हिल के साइज होता है 12 मीटर्स, तो वॉल्केनो का साइज 20 मीटर्स होता है। सो एक स्टोरी बता। एक बार जो है ना एक हिल जैसा एक सब्सटेंस एक स्ट्रक्चर था। एक आदमी जो थे ना एक बार खोद रहा था जमीन, इस हिल के जमीन को, उसको गरम गरम पानी मिला, गरम बहुत गरम स्पा होता है ना, स्पा हिल स्पा, खुला स्पा, वैसा वाला गरम गरम पानी इधर, ठीक है ना। इस स्पॉट में गरम गरम पानी मिला। आपको पता है गाइस कि वॉल्केनो के इस स्पॉट में है ना गरम गरम पानी होता है क्योंकि मैग्मा जो है ना इधर पानी झील रहता है ना, इधर झील उसको बहुत गर्म कर देता है, तो इधर और इधर पानी होता है, ठीक है ना। तो उसको गरम गरम पानी मिला, वो सोच में लगे कि गरम गरम पानी, ऐसे बहुत लोग आए इधर पानी नहाए या गरम पानी, लेकिन देखते देखते पानी बहुत गर्म हो गया था। हाथ डालते अपना हाथ तो गया, हाथ डालते अपना हाथ तो गया, ठीक है ना। उसके बाद वही बंदा वापस जाने की कोशिश की, लेकिन इसका जो इधर का ये था ना, लैंड था ना गाइस, नंगे पांव चलने के लायक नहीं था, ठीक है ना। पुराने लोग है ना नंगे पांव ही चलते थे, उनके पास स्लीपर्स नहीं था, तो इसलिए उन्होंने ना पत्ते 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 के पत्ते का लेयर्स बोला, इतने इतने या फिर इतने मोटे का लेयर्स बनाए। उसके बाद उन्होंने अपने पांव में डाला और चलने लगे, ठीक है ना। चलने के बाद वो इधर तक पहुंचे, ठीक है ना, इधर तक। एक बंदा तो इधर तक रहता है, इतना बड़ा रहता है माउंटेन में, ठीक है ना। तो वो इधर तक पहुंचे, ठीक है ना, बहुत मुश्किल से पहुंचे। मुश्किल से पहुंचने के बाद इधर देखा कि इधर जो था एक होल है, एक होल। वो होल क्यों बना था, क्योंकि ये गाइस मैग्मा का फ्लो बहुत ज्यादा हो रहा था, ठीक है ना। मैग्मा का फ्लो इतना हो गया कि यार ये पत्थर को ब्रेक करके चले गया, वो धीरे धीरे मैग्मा नीचे गिरने लगा, ठीक है ना, धीरे धीरे छोटा थोड़ा थोड़ा। उसके बाद वो आदमी जो है ना अपना वो देखा तो भाई धमाका, एक वोल्केनो इरुप्ट हो गया, वोल्केनो इरुप्ट हो गया। वो आदमी का क्या हुआ पता नहीं, लेकिन भाई वोल्केनो इरुप्ट होने के बाद पता चला कि ये माउंटेन बहुत ज्यादा गर्म और इसके अंदर लावा है। तो यही वजह थी कि वोल्केनो कैसे बनते हैं। तो इस वीडियो में से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।